तो थोड़ा सीरियस हो गया हूँ सबका सुन के, एक दो भी स्टैंड अप कॉमेडी कर देंगे तो थोड़ा अच्छा लगेगा इसके ऊपर। यहाँ पे मैं पापा और बेटे की दोस्ती उसके बारे में कुछ बताने आया हूँ। वैसे मैं मेरे पापा से बहुत करीब हूँ और उनके लिए मैंने ये लिखा है, उनकी जो बर्थडे अभी आ रही है उसके लिए मैंने लिखा है। पापा और बेटे का रिश्ता है, पापा और बेटे का रिश्ता ही कुछ ऐसा है, इन दोनों के बीच का प्यार अनोखा है। बिना कहे सुन लेते हैं बात एक दूसरे के दिल की, बिना कहे सुन लेते हैं बात एक दूसरे के दिल की। पापा और बेटे की दोस्ती का जहान बचपन से ही ऐसा है। अब पापा से कुछ कहना चाहता हूँ, उंगली थाम कर आपकी चलना है मैंने सीखा, और छोटे कदमों से दुनिया की खुशियों को लूटा। कंधे से कंधा मिलाने जितना बड़ा हो चुका हूं आज, तो आपके प्यार ने मुझे बचपन में घसीटा। अपनी साइकिल की सीट के पीछे मुझे बिठाकर उस नन्हे बालक को आपने पूरा शहर दिखाया है। मेरा दिल याद करता है साइकिल की सवारी हर बार, मेरा दिल याद करता है साइकिल की सवारी हर बार जब मेरा ये शरीर बाइक पर घूमने निकलता है। एक रोटी मुझे ज्यादा खिलाकर खुद भूखे पेट सो जाते थे आप। बुखार में तपते मेरे नन्हे शरीर पर पूरी रात गीले पोछे रखते थे आप। सालों तक पुराने कपड़े पहने हुए हर जन्मदिन पर मुझे नए कपड़े दिलाते थे आप। मेरी आंखों के आंसुओं को रोकने के लिए हंसी की बौछार चलाते थे आप। प्लास्टिक के खिलौनों से लेकर महंगे कंप्यूटर तक हर जीत आपने मेरी पूरी की है। हर बार अपनी खुशियों का बलिदान देकर भी मेरे दिल में खुशियां जगाते रहे हैं आप। अपनी पूरी जिंदगी बिताई है आपने इस बालक को जवान बनाने में। अब इस जवान को एक मौका भी दे दो कि वो भी सहारा दे आपको बुढ़ापे में। वादा तो मैं नहीं करता आपसे, क्योंकि वादे तो पल पल में टूट जाते हैं, लेकिन याद रहते हैं हमेशा वो आने वाले पल जब बीत बताए जीवन में आ जाते हैं। देखना आप, खुशियों का खजाना होगा इतना कि आंखों में खुशी के आंसू छा जाएंगे। आपके कदमों में दुनिया का प्यार होगा इतना कि हर गम इस दुनिया के आप भूल जाएंगे। दिल के अरमान शब्दों से बयान ना कर सकूं तो माफ कर देना अपने इस दोस्त बेटे को, क्योंकि शब्द तो पुराने हो जाएंगे चंद लम्हों में, लेकिन प्यार करता रहेगा ये अब दोस्त पापा को।